आखिर क्यों मुझे इतनी बारिश में भी बकरियां चराना पड़ा। सुबह के समय हमने बकरियां यहाँ मंच में रखे थे, फिर बारिश कम होने के बाद हम बकरियां चराने निकल गए और हम लोग अपने गांव से बाहर थोड़ी दूर पहुंचे ही थे। वैसे में मूसलाधार बारिश शुरू हो गई और ऐसे सिचुएशन में हम लोग घर भी नहीं जा सकते थे। फिर हमने बकरियां चराने की सोची और इधर इतनी तेज बारिश में भी कुछ लोग बैगन के खेतों में काम कर रहे थे और इधर सही बकरियों का हाल बेहाल हुआ जा रहा था और इन बेचारी लोग पेड़ के छांव में रुकी जा रही थी। फिर कुछ देर बाद बारिश थोड़ी कम हुई, फिर हम लोग समय न गंवाते हुए बकरियों के लिए खाने की व्यवस्था करने लगे। चाचा इधर एक के बाद एक पेड़ों के डाल काटते गए और सभी बकरियों का पेट भरने के बाद बारिश भी रुक चुकी थी। फिर हमने सही बकरियां घर लेके निकल गए।